गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम मीनू माथुर विथ ऑल ऑफ यू फ्रॉम डीएपी पब्लिक स्कूल सीकर। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास यूकेजी के लिए सब्जेक्ट है इंग्लिश। चैप्टर है 5 साउंड ऑफ यू विद साइलेंट ई। इसमें हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ यू विद साइलेंट ई वाले वर्ड्स, जिसमें यू की साउंड आएगी और ई जो है वो क्या रहेगा, साइलेंट रहेगा। देखो बच्चों, साउंड ऑफ यू विद साइलेंट ई। देखो एक वर्ड है बी एल यू ई। बी एल यू ई, ये क्या है, ब्लू। देखो इसमें यू की साउंड आई और ई कैसा रहा, साइलेंट। और देखो जी एल यू ई, जी एल यू ई, ब्लू। और देखो जे यू टी ई, जूट, जे यू टी ई, जूट। और देखो डी यू ई, ड्यू। एस यू ई, यू। एस यू ई, स्यू। और देखो टी आर यू ई, टी आर यू ई क्या होता है, ट्रू। और देखो एफ यू एम ई, ये हो गया फ्यूम। एफ यू एस सी, ये हो गया फ्यूज। एफ एल यू टी ई, फ्लूट। अब देखो रिपीट करते हैं, डी एल यू ई, ड्यू। जी एल यू ई, ब्लू। जे यू टी ई, जूट। डी यू ई, ड्यू। एच यू ई, यू। एस यू ई, स्यू। टी एल यू ई, ट्रू। एफ यू एम ई, फ्यूम। एफ यू एस ई, फ्यूज। एफ एल यू टी ई, फ्लूट। अब देखो, अब लिखेंगे कुछ सेंटेंसेस। देखो मिस्टर, मिस्टर क्यूट, सी यू टी ई, क्यूट। ये है एम आर। एम आर के बाद में हम लगाते हैं डॉट, ठीक है। ये क्या होता है, मिस्टर, ठीक है। मिस्टर क्यूट, मिस्टर क्यूट। अब देखो एच ए एस, एस। एच ए एस क्या होता है, एस। एफ एल यू टी ई, एफ एल यू टी ई। मिस्टर क्यूट हैज अ फ्लूट, मिस्टर क्यूट हैज अ फ्लूट। और देखो द फ्लूट इज नॉट म्यूट। द एफ एल यू टी ई, फ्लूट इज नॉट म्यूट। एम यू टी ई, म्यूट। आपको पढ़ना सीखना है, रीडिंग करना। द फ्लूट इज नॉट म्यूट, एन ओ टी नॉट, एम यू टी ई, म्यूट। और देखो द फ्लूट, एफ एल यू टी ई, फ्लूट। फ्लूट क्या होती है, बांसुरी। बांसुरी जानते हो ना, जो बजाने के काम में आती है। द फ्लूट हैज, एच ए एस, हैज, एन ओ नो, जी एल यू ई, ग्लू। द फ्लूट हैज नो ग्लू। तो ये आपको समझ में आ गया होगा साउंड ऑफ यू विद साइलेंट ई को किस तरह से हमें ये जो वर्ड्स हैं पढ़े जाते हैं। देखो रिपीट कर लेते हैं एक बार। ब्लू, ब्लू, जूट, ड्यू, फ्यू, स्यूट, ट्रू, फ्यूम। ये क्या है, फ्यूज है। एफ एल यू टी ई, फ्लूट है। मिस्टर फ्लूट हैज अ फ्लूट। द फ्लूट इज नॉट म्यूट। द फ्लूट हैज नो ब्लू। अब देखो बच्चों, आपको कुछ क्रॉसवर्ड पजल सिखाते हैं जिनको आपको फिल करना है। कुछ वर्ड है उनसे फिल करना है, इनको कंप्लीट करना है। देखो फिल इन द क्रॉसवर्ड, फिल इन द क्रॉसवर्ड विद द करेक्ट वर्ड्स। तो
क्रॉसवर्ड्स हैं with the correct words, with the correct vowels, with the correct vowels. vowels कौन से होते हैं? ए ई आई ओ यू. अब देखो इसमें आपको कुछ बॉक्स बना लेने हैं. देखो इस तरह से आप बनाओगे 5 बॉक्स. देखो नंबर 1 जो है इसमें आपको बनाने हैं 5 बॉक्स. ठीक है, 1 2 3 4 एंड 5 बन गए 5 बॉक्स. अब आपको क्या करना है, जो 4 नंबर का बॉक्स है, 4 नंबर का ये वाला बॉक्स है, इसमें आपको एक तो बॉक्स इधर बनाना है और बाकी बनाने 3 बॉक्सेस नीचे, 1 2 और 3. अब आपको इसमें यदि दे दे PH लिखा हुआ तो इधर दे दे. ठीक है, और आपको दे देंगे यहाँ पर SN लिखा हुआ और यहाँ पर K. अब आपको कुछ वर्ड इसमें याद आ रहा है क्या? देखो इसमें आ जाएगा PHONE. हो गया PHONE फोन. और SN यहाँ पर K है तो यहाँ पर क्या आ सकता है? SNAKE. ये हो गया स्नेक, है ना. तो ये कहलाता है क्रॉसवर्ड पजल. अब देखो नेक्स्ट आपको क्या करना है, 4 बॉक्सेस बनाने हैं. नंबर 2 4 बॉक्सेस बनाने इस तरह से 1 2 3 एंड 4 बन गए आपके 4 बॉक्सेस. अब क्या करना है, 3rd नंबर का जो है इसमें आपको इस तरह से बनाना है 1 2. ये हो गए यहाँ पर भी 4 बॉक्सेस. ठीक है, 4 बॉक्सेस ही इस तरह से हैं, 4 बॉक्सेस इस तरह से हैं. ठीक है, अब आपको लिखा हुआ है P और यहाँ पर लिखा है L T. अब बताओ यहाँ पर क्या फिल कर सकते हैं? यहाँ पर फिल करेंगे PILE फाइल. बुक्स के ढेर होता है उसे फाइल बोलते हैं. और यहाँ पर फिल करेंगे TILE टाइल. हो गया, ये सॉल्व हो गई ये पजल. अब देखो नंबर 3rd. नंबर 3rd में आपको बॉक्स लेने हैं 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 बॉक्सेस ले लिए हमने. और देखो इस तरह से जो 2nd नंबर वाला है उसके इधर एक बॉक्स और 3 बॉक्सेस नीचे, 1 2 3. ठीक है, अब आपको इसमें दिया हुआ है GR BR और D. बताओ इससे आप समझ गए होंगे. आपको बताती हूँ क्यों देती हूँ, ये है फ्रूट का नेम. अब बताओ GR APES GRAPES हो गया नहीं कंप्लीट. और देखो BRIDE ब्राइड. ब्राइड क्या होती है? दुल्हन. तो ये नंबर 3 भी कंप्लीट हो गया. अब देखो नंबर 4 आपस में 4 बॉक्सेस बनाने हैं. नंबर 4 में 1 2 3 4 बन गए. और इसी यहाँ पर भी आपको 4 बॉक्सेस ही बन तो गई, 2 3 एंड 4. अब यहाँ पर लिखा हुआ है RS और यहाँ पर A. अब आप इसको कंप्लीट करोगे तो किस तरह से कंप्लीट करेंगे? RA और यहाँ SE तो समझ में आ गया होगा, ROSE और ROAD. हो गया ये कंप्लीट. तो ये क्रॉसवर्ड कंप्लीट करनी आपको आ गई. तो क्लास UKG चैप्टर 5 साउंड ऑफ यू साइलेंट ये समझ में आ गया होगा. क्रॉसवर्ड किस तरह से आपको सॉल्व करनी है ये भी समझ में आ गई होगी. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन